महान तेरी महिमा अपरंपार। अभी नारी दिवस निकला। नारी तू जग में महान, नारी को हीन और हे दृष्टि से बहुत सारा देखते हैं। तो उसमें तुलसीदास जी की उसमें भी लोग समझते कम के ढोल गवार शुद्ध पुरुष नारी सकल ताड़ना के अधिकार है। ताड़ना मतलब जानना होता है, उसमें नारी की बहुत बड़ी महिमा है, इसमें आपको पता चल जाएगा। नारी तू जग में महान तेरी महिमा अपरंपार। नारी शक्ति नारी भक्ति, नारी में है बसी है मुक्ति। नारी शक्ति स्वरूपा है, नारी भक्ति स्वरूपा है, माँ दुर्गा भक्ति स्वरूपा और नारी में ही बसी है मुक्ति। अर्थात माँ दुर्गा स्वयं नारी स्वरूपा है, मुक्ति देती है माँ जगदम्बा। नारी शक्ति नारी भक्ति, नारी में ही बसी है मुक्ति। नारी में बसे नारायण, नारी में बसे नारायण, नारी से सृष्टि का उद्भव। नारी में बसे नारायण, नारी से सृष्टि का उद्भव। और भोर की लाली तू नारी, भोर की लाली तू नारी, संध्या का स्वरूप तू नारी। जब सूर्य भगवान उदय होते हैं अपनी लालिमा के साथ में, तो ये सृष्टि, ये प्रकृति का जैसे वो श्रृंगार करते हैं अपनी दिव्य किरणों के द्वारा। भोर की लाली तू नारी, संध्या का स्वरूप तू नारी। गगन में फैली नीलिमा तू, गगन में फैली नीलिमा तू, ये जो प्रकृति का प्रांगण नीलिमा, वो नारी की शक्ति का प्रतीक। गगन में फैली नीलिमा तो तुझमें धरती का धीर भरा, गगन में फैली नीलिमा तो तुझमें धरती का धीर भरा। जल की शीतलता तू नारी, अग्नि की प्रभा है तू नारी। तेरी कोख में सृष्टि का सर्जन। जल की शीतलता अर्थात नारी शीतल भी है, एक शांत सौम्य स्वरूप में शीतल है, लेकिन यदि वो दुर्गा मतलब कुछ क्रोध रूप में, वो अग्नि की प्रभा है। जल की शीतलता तो नारी, अग्नि की प्रभा तो नारी। तेरी कोख में सृष्टि का सर्जन, अर्थात नारी से सृष्टि का सभी जो तीर्थंकर है, महापुरुष है, वो सब नारी से ही जन्म लेते हैं। नारी तेरी कोख में सृष्टि का सर्जन और तेरे द्वारा सृष्टि का विसर्जन। जब महाकाली, जब माँ भद्रकाली अपने रौद्र रूप में आती है, तो वो संहार भी करना जानती है, संहार करती है सृष्टि का, मतलब सृष्टि का क्या, दुष्टों का, काम क्रोध लोभ मोह मद राक्षसों का। तेरी कोख में सृष्टि का सर्जन, तेरे द्वारा सृष्टि का विसर्जन। तूने जने महापुरुषों को, गौतम बुद्ध महावीर को, तूने जने महापुरुषों को, गौतम बुद्ध महावीर को। वसुधा का गौरव है तू, वसुधा का गौरव तू नारी, युग गाए तेरी अमर कहानी। तू वसुधा का गौरव है नारी, तो युग गाए तेरी अमर कहानी। नारी तू जग में महान तेरी महिमा अपरंपार, नारी तू जग में महान तेरी महिमा अपरंपार। ये मेरी संक्षिप्त कविता थी, इसकी व्याख्या तो लंबी है, तो ये नारी के ऊपर है। और एक छोटी सी कविता मेरी होली की 2 मिनट की, वो आप सुनिए। होली, होली जीवन की अब होली, होली होने पद को खोली। अभी होली के ऊपर लिखी थी। होली जीवन की अब होली, होली होने पद को खोली। होली मतलब जो बीत गया, होनेपन जो अपना स्वयं का होनापन है, मतलब अपने स्वयं की जो अपने भीतर जो अहंकार है कि मैं ये मैं वो, इस प्रकार का। तो होली जीवन की अब होली, होली होनेपन को खोती। अच्छा, अर्थात कि होली में हम अपना स्वयं का अस्तित्व भूल जाते हैं रंगों के माध्यम। मिटा द्वेष सबके उर मन में, सबके द्वेष मन से मिटा द्वेष सबके उर, उर मतलब मन में हो सबके साथ रंगोली, अर्थात सबके साथ रंगोली। सतरंगी रंगों की आभा, जैसे गुलाबी पीला नीला, ऐसे सतरंगी इंद्रधनुषी आभा, जैसे दिव्य सुगंधि साजा, जैसे ऐसा लगता है जैसे कोई प्रकृति अपनी सुगंध बिखेर रही हो। बुरा भाव त्यागते मन से सद्भाव की भाव की होली। हम बुरा भाव, राग द्वेष कटुता त्याग दे मन से, और हमारे भीतर सद्भाव का प्रादुर्भाव, सद्भाव के भाव में होली। रंगों में रंग मिल जाते हैं, संभाव में रंग जाते हैं। रंगों में रंग मिल जाते हैं, अर्थात सभी रंग मिलकर के एकत्व की भावना, एकत्व में मतलब ओतप्रोत हो जाते हैं। उसी से हमें भी समभाव मतलब एकत्व का भाव लाना है, ये संभाव में रंग जाते हैं। विविध रूपों में मिली है होली, कितनी मन भावन है होली। सच्चे बन प्रभु के सत्संग में, हम जब भगवान के शरण में जाएंगे, सत्संग में जाएंगे, तो रंग जाए भक्ति के रंग में। होली जीवन की है होली, होली होने पद को खोती। होली जीवन की है होली, होली होने पद को खोती। होली जीवन सारी कविता स्वरचित है, इनकी व्याख्या बहुत विस्तृत और लंबी, एक एक शब्द की व्याख्या कर सकता हूँ, समय नहीं है, इसलिए आपका धन्यवाद। माँ सरस्वती मेरा आपसे एक निवेदन है कि आप